कुछ ऐसे ट्रैक्टर एक्सीडेंट जहां पर लाखों के ट्रैक्टर पल भर में खत्म हो गए पार्टी लेवल। तो नंबर 1 पे आता है ये वाला एक्सीडेंट। यहाँ पर ये भाई इस महिंद्रा को लोड करके हल्की फुल्की चढ़ाई पर चढ़ा रहा होता है। तभी इसका जरा हालत देखो, मतलब भाई मरते मरते बचा, और ट्रैक्टर की हालत तो आप लोग देख ही रहे। तो नंबर 2 पे आता है ये वाला एक्सीडेंट, जहाँ पर इस स्वराज को निकालने के चक्कर में इस 20 वाले ट्रैक्टर का पूरा सिस्टम ही डाउन हो गया। अब जोड़ लो कितने पैसे लगेंगे। तो नंबर 3 पे आता है ये वाला एक्सीडेंट, यहाँ पर ये भाई अपनी स्वराज से एक मीट्रिक की ट्रॉली को ऊपर चढ़ा रहा होता है। तभी इसका ट्रैक्टर पलट जाता है, लेकिन भाई बच गया, लेकिन ट्रैक्टर तो भाई गया